तोरई एक सब्जी है या फिर एक मीठा है? तोरई की आज एक ऐसी रेसिपी बना के तैयार कर रहे हैं जिसमें कुछ हम नई तरीके की आज एक प्रक्रिया करेंगे और आपको बेहद ही अच्छी लगने वाली है। इसमें हम तोरई को उबाल रहे हैं और साथ ही में कुछ चीज़ें हमें और उबालनी थी, जैसे कि टमाटर और लहसुन और एक हरी मिर्ची, तो इसे भी साथ में उबालने के लिए डाल रहे हैं। और आप देखेंगे तोरई बहुत ही जल्दी अच्छे से उबलती नज़र आने वाली है। साथ ही में हल्का नमक डाल रहे हैं ताकि तोरई का स्वाद जो है वो थोड़ा सा बढ़ सके। साथ ही में ये नमक से अच्छे से वॉश भी हो जाती है और स्वाद भी इसका खिल जाता है। तो चलिए दोस्तों, हमने इस तोरई को अच्छे से उबाल लेना है। उबालना इतना है कि जो तोरई है वो हल्की नरम पड़ जाए और नरम पड़ने के बाद हम इसे बाहर निकाल लें। नरम पड़ने में इसे ज़्यादा नहीं 2 से 3 मिनट ही लगते हैं, क्योंकि तोरई पहले ही बहुत नरम होती है। क्या आपके यहाँ इसे तोरी कहते हैं, तुरई कहते हैं, या फिर